सब्सक्राइब कीजिए पूजा लूथरा यूट्यूब चैनल को, बेल बटन को दबाइए लेटेस्ट हेल्थ एंड ब्यूटी वीडियोस देखने के लिए, और ये बिल्कुल फ्री है। हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं पूजा लूथरा। दोस्तों, हंसना, चीखना और रोना ये कुछ ऐसे मानव व्यवहारों में से एक है जो सेहत के लिए कहीं ना कहीं बहुत मायने रखते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि लोग पब्लिक प्लेस में चीखने से और ज़ोर से हंसने से घबराते हैं या अपनी हंसी और चीख को कंट्रोल करने लगते हैं। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी, आश्चर्य होगा कि ऐसा करना गलत होता है, क्योंकि स्नीजिंग होना या छींकना एक स्वस्थ इंसान की पहचान होती है और अगर इसे रोका जाता है तो बहुत सी समस्याएं शुरू हो जाती हैं। दोस्तों, जब भी कोई बाहरी तत्व या फिर संक्रमण या इन्फेक्शन हमारी सांस के जरिए हमारे शरीर में प्रवेश कर रहा होता है, तब हमें छींक आती है। ऐसे में शरीर को नुकसान पहुंचाने वाला वो तत्व शरीर के बाहर ही रह जाता है। जब हम छींकते हैं तो आपके शरीर से 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा निकलती है। ऐसे में अगर छींक रोकी जाती है तो ये रफ्तार वापस अंदर जाती है और ऐसा बार बार करने से आंतरिक बीमारियां हो सकती हैं, यानी आपके इंटरनल ऑर्गन्स को नुकसान पहुंच सकता है। जब आप छींक को रोकते हैं तो कफ भी शरीर में जमा होने लगता है और आपको नज़ला, जुकाम जैसी बीमारियां भी घेर लेती हैं। जबरन अगर आप छींक को रोकते हैं तो इससे नाक की कार्टिलेज में फ्रैक्चर होने, नाक से खून आने, कान का पर्दा फटने, सुनाई न देने, चक्कर आने, आंखों पर दबाव पड़ने से रेटिना क्षतिग्रस्त होने और चेहरे पर सूजन जैसी प्रॉब्लम्स उत्पन्न हो सकती हैं। इसलिए छींक आने पर नाक और मुंह के सामने रुमाल या टिश्यू पेपर रखिए, लेकिन छींक को कभी भी रोकने की गलती ना करें। छींक को रोकने से आपको दिल का दौरा भी पड़ सकता है, इसलिए छींक को कभी भी ना रोकें। इसे रोकने से हमारे शरीर पर जो दबाव पड़ता है, इससे हमारी जान भी जा सकती है। छींकना हमारे दिल के लिए काफ़ी लाभदायक माना जाता है। छींक रोकने से आपके शरीर में होने वाला वायु का दबाव सीधे आपके दिमाग पर पड़ता है, जिससे आपकी जान भी जा सकती है या आपको दिमाग की बीमारी भी हो सकती है। तो इसलिए यदि आप पब्लिक प्लेस पर हैं और आपको छींकने में शर्म महसूस भी हो रही है तो आप नाक पर रुमाल रख लें और छींकें। आप छींकने का तरीका भी बदल सकते हैं, जैसे बहुत धीमी आवाज़ में छींकें। अपने हाथ से भी नाक और मुंह को ढक सकते हैं, लेकिन छींक आने को या स्नीजिंग को कभी भी रोकना नहीं चाहिए, बिकॉज़ आपकी हेल्थ के लिए ये बहुत नुकसानदायक हो सकता है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, थम्स अप का बटन है, उसे ज़रूर दबाइएगा। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए। सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन को दबाएं, ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें और आप मेरे सभी वीडियोस देख सकें। तो मैं आपसे मिलूंगी एक और अच्छे से हेल्थ या फिर ब्यूटी टिप के साथ। तब तक के लिए टेक गुड केयर ऑफ़ योरसेल्फ। बाय बाय।